बंदर की खामोशी। कभी कभी सब कुछ पास होते हुए भी दिल बहुत अकेला हो जाता है। जिसके साथ खेलता था वो अब कहीं दूर चला गया है। अब तो बस ये खामोशी ही उसका साथ देती है। जिंदगी में सब कुछ बदल जाता है, लेकिन कुछ यादें दिल से कभी नहीं जाती। हर नई सुबह एक नई उम्मीद लेकर आती है। शायद आज अकेला हूँ, लेकिन कल कोई अपना जरूर मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले आप अगर बजरंगबली के भक्त हैं तो इस वीडियो को लाइक करके जाइए। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। कभी किसी को इतना अकेला मत छोड़ो कि वो मुस्कुराना ही भूल जाए। प्यार बांटिए, अकेलापन नहीं। वीडियो पसंद आया लाइक करना न भूले।